असलम नाजिन उम्मीद करता हूँ सब खैर वफ़ीय से होंगे अल्हम्दुलिल्लाह. आज एक न्यू एडवेंचर किस्म के ब्लाग के साथ हम लोग मौजूद हैं इस टाइम कोटली सिटी में और हम लोग खड़े हैं थरनेर ब्रिज पे आप लोगों को मैं ब्रिज दिखाता हूँ ये है थरनेर ब्रिज और ये सामने कोट कोटली की सिटी है और कोटली इस तरफ से आए ब्रिज के इस तरफ तो ये हम लोग आज जो एडवेंचर करने जा रहे हैं वो है सुदन गली से होते हुए हम लोग आज गंगा चोटी करेंगे यहाँ से तकरीबन सुदन गली की राइड है कोटली सिटी से वो है तकरीबन 120-30 किलोमीटर है तो आपको पता इस यहाँ के जो किलोमीटर होते हैं वो इतने लंबे क्यों हो जाती हैं क्योंकि रोड्स जो होती हैं वो ऐसे ऐसे होने की वजह से तो टाइम ज़्यादा लगता है तो आज हम ये कंटिन्यू करते हैं सफ़र को तो हमारे साथ रहिएगा तो जर्नी एंजॉय करिएगा जो मेरे हमराम हमारे प्यारे दोस्त उस्मान साहब कोटली के रहायश पज़ीर हैं इनसे रुकने का वादा किया था इनके साथ बैठ के इन्होंने नाश्ता किया और इनसे फिर इजाज़त ली गंगा चोटी के लिए अभी हम लोग रेडी हैं माशाल्लाह हाथ मेरा पता है आप लोगों को आपने देखा होगा पिछले ब्लॉग्स में मेरा हाथ की हड्डी यहाँ से फ्रैक्चर हो गई थी इस जगह से मुझे तो सबने मना किया कि भाई ना अभी रिस्क लो अभी हाथ इस काबल नहीं आपका हुआ मैंने कहा चलो अल्लाह तो है ना मदद करने वाला अल्लाह खुद ही अपनी रहमत से ठीक करेगा तो अभी अपनी राइड स्टार्ट करते हैं ये बाइक स्टैंड से उड़ लो अल्लाह पाक करम करना अल्लाह अकबर पंजाब की धुंधे खेतों की खुशबू पीछे छोड़े हुए हम निकले कश्मीर की वादियों की तरफ दिल में जोश लिए रस्ते लंबे मगर हर पल में एक नया मंजर पंजाब से कश्मीर का सफ़र सिर्फ फ़ासले का नहीं ये ख्वाबों हैरतों और एडवेंचर की कहानी है ये है हमारा ख़ूबसूरत कश्मीर यहाँ से चौदह

सब खूबसूरती बस हमारी राहों के लिए सजाई है ये सफ़र नहीं ये आज़ादी है ये जस्तजू है जहाँ मंजिल भी हमें सलाम करती है और हम भी खुशी से चल पड़ते हैं जैसा कि आप लोगों ने बाग का बोर्ड देखा कि हम लोग बाग में आ गए हैं ये है सरदार शमस खान मला दयाल मुग़ल शहीद ब्रिज और ये है यहाँ का इंटरेस्ट ये बाग सिटी है सारा यहाँ शहर की मसरूफियात असलमक क्या हाल है बच्चों ठीक ठाक हो और नहीं। पढ़ते हो नहीं। पढ़ते नहीं। आज छुट्टी है गए थे आगे नहीं। और सर्दी है है नहीं, नहीं है सर्दी आप कितने रहे हैं सुदन गली कितनी दूर है इधर से हैं नहीं ओए होए हो इतने बड़े हो गए अभी तक गए ही नहीं, नहीं। चलो ठीक है फिर ओके okay, है, है। अल्लाह फिर देखिए जी माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह का कितना करन है माशाल्लाह जी तो हम लोग सुधन गली पहुँच चुके हैं ये है सुधन गली का बाजार और ये सारे होटल शोटल है। हैं हम लोग पहुँच गए हैं सुधन गली और अब बर्फबारी भी स्टार्ट हो गई है आउट क्लास यार आउट क्लास <laughs> माशाल्लाह हमें स्नो मिल गई यार, यार एक्सेप्ट नहीं था किया हम लोग को स्नो मिलेगी अभी हल्की हल्की फूल पड़ रही है तो इंशाल्लाह देखिए ये ये नज़र आ रही होगी शायद आपको ये देखें ये ये देखें ये बिल्कुल नज़र आ रही होगी देखें, सारा स्नो पड़ रही है यहाँ हम पिछली दफ़ा रुके थे अगर आप लोगों ने मेरा पिछला ब्लॉग नहीं देखा तो जरूर देखे ये जगह थी गुजरा फूड और माशाला स्नो स्टार्ट हो गई है तो ये नज़र आ रही होगी आप लोगों को वाह आउट क्लास जिंदाबाद ये देखें ये सुनो बड़ी हुई है ये ये देखे, ये देख। वाह कमाल का वेदर हो गया जनाब स्नो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। वाह ये खड़ी है बाइक माशाल्लाह फारूख साहब की हिम्मत है माशाल्लाह फारूक साहब हमारे साथ मुकाबले पे आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुनो चेक करें कितनी कमाल की लफड़ी है जिंदाबाद जिंदाबाद गाजन हम लोग टाइम से पहुंच गए थे तो अभी टाइम होता जा रहा है चार बज के तीन मिनट तो अभी गंगा चोटी जाया नहीं था जाना स्नो भी स्टार्ट है तो उन्होंने मना किया है कि ना जाओ तो बेहतर है हमने भी पे मान ली कि रात रुकेंगे यहाँ पे गुजरा वाला फूड पे तो इन सुबह अर्ली मॉर्निंग उठ के तो हम आप लोगों को गंगा चोटी दिखाएंगे और उतनी देर में मेरा ख्याल आया कि क्यों ना ये यहाँ पर करीब ही एक कोबरा टाप है अगर उधर पॉसिबल हो सका तो चले जाते हैं तो जहाँ तक जा सके वहाँ तक तो आप लोगों को दिखाई देंगे यहाँ तो मैं आपको आपको उसका रास्ता भी बता देता हूँ कि ये जो रोड आता है ये आता है चिकार की तरफ से तो ये है सुदन गली बाग की चेक पोस्ट पुलिस वालों की तो ये राइट साइड से रास्ता आता है चिकार की तरफ से और ये नीचे बाग की तरफ को चला जाता है और ये रास्ता ऊपर कोबरा टाप की तरफ जाता है तो इनशाला हम जाते हैं ऊपर देखते हैं इंशाल्लाह। जी तो नाज़िन अभी हम लोग चलते हैं अपने रूट की तरफ ये है रास्ता कोबरा टॉप भी इसी रास्ते पे आता है और खला भट्ट भी टॉप इसी रास्ते पे आता है तो इंशाल्लाह जहाँ तक मुमकिन रसाई हुई आप लोगों को दिखाएंगे कोबरा टाप खट तो जो है वो तो जा ही ना सकते क्योंकि वो तो बहुत ऊपर है और वहाँ तक तो बाइक क्या हम लोग भी नहीं जा सकते तो ये कोबरा टॉप कोशिश कर सकते हैं दिखा देते हैं जहाँ तक रास्ता है अल्लाह ये आप लोगों ने पिछला ब्लॉग नहीं देखा तो काइंडली वो ज़रूर देखिएगा उधर हम लोग पागल हो गए थे वो रास्ता ढूँढते ढूँढते कोबरा टाप का तो हम लोग वो आगे गए पैदल गए कितने एक दो किलोमीटर फिर बाद में अभी आए असल रास्ता जो है ना कोबरा टाप का वो ये है ये वाला रास्ता है तो अभी तो बिल्कुल नहीं जा सकते जो सूरत हाल है मैंने तो सोचा था कि चलो कोबरा टाप जहाँ तक जा सकते हैं होके आएंगे लेकिन ये तो इम्पॉसिबल है हो ही नहीं सकता वेल ट्राई करते हैं जहाँ तक जा सकेगी जाएंगे इन शस्मी अल्लाह भाई चलो प्रोग्राम तो बढ़ गया ये यहाँ तक ही था तो चलो मैं, मैं नहीं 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 लगना तक कहा ये वो देखे नीचे लग गई है गाड़ी लग गई है लग गई है ये गाड़ी खुद ही खड़ी मैं नहीं खड़ी की ये देखो ये देखो ये ये देखना ओ ओ ओ तो तेरी ओ हो ओ हो यार हाथ यार ओ मेरा यहाँ दर्द करता ओ भाई ध्यान से ध्यान से तो अच्छा तो नाजिर मैं आप लोगों को बताता चलूँ इससे आगे मुमकिन नहीं है तो लिहाजा अभी कुछ नहीं कर सकते अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा फाइनली अच्छा चेक करें माशाल्लाह स्नो पड़ रही है भाई बहुत टाइट किस्म की तो जबरदस्त मजा आ गया Mazaa ağa maşallah maşallah लाइट गई हुई है गुजरा वाला फ़ूड के हम लोग बाहर खड़े हैं और स्नो बहुत तगड़ी किस्म की पड़नी शुरू हो गई है देखें और ये देखे चंद सेकंड के अंदर अंदर बाइक जो होती है ये देखे छुप गई है और देखें ज़बरदस्त कमाल हो गया यार अभी हम लोग नाइट स्टे यहाँ पे ही कर रहे हैं गुजर वाला फ़ूड पे सुबह आप लोगों को बेहतरीन से नज़ारे दिखाएंगे तो इन हमारे साथ रहिएगा Okay, okay. As-salamu alaykum, Raja Sahib the Great. ठीक तो ठाक है अल्लाह का शुक्र में गंगा चौटी की रोड खोल रहे थे गाँव के लोग ही थे जीप के साथ तो मैं उधर था वरना मैं आपके इसकबाल के लिए चौक में आता लेकिन मैंने कहा जो रोड खुले आप थोड़ी ऊपर जाए बाइक पे तो अच्छा साहमद खाना आ गया अभी खाना खाएंगे और फिर चिल करेंगे सुबह मुलाकात होगी तो सुबह का आगाज इन ठंडी हवाओं और बर्फ के साथ और उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने रात को हमारा इंटरटेनमेंट देखा होगा इतहाई इंजॉय किया हम लोगों ने स्नो मिली अच्छा मजे की बात बताऊ जस्ट दो घंटे स्नो पड़ी है और जैसे ही हम लोगों ने कदम रखा सदर गली में तो हमें स्नो मिली और हम लोगों ने बहुत भी इंजॉय किया तो उसके बाद में स्नो जो होती है ख़त्म हो गई और अभी सुबह उठे हैं तो कोई स्नो का नामों निशान मिलता है तो अभी आप लोग को दिखाते हैं गंगा चोटी और उसका रास्ता कहाँ तक रसाई मुमकिन है कहाँ तक नहीं सब बहुत ज़्यादा लग रही है और आप लोगों को पता रहा है मेरे हाथ की हड्डी टूटी हुई थी यहाँ से तो पिछले लाखों में आप लोगों तो ने देखा होगा तो अभी भी मना करने के बावजूद मैं निकल आया हूँ <laughs> तो अभी हम लोग करेंगे नाश्ता नाश्ते का ऑर्डर दे दिया हुआ है आप उतनी देर में सेलमेटिक सीन इंजॉय करें यहाँ शधन गली के और उतनी देर में हम लोग नाश्ता करते हैं तो फिर हम लोग आप लोगों को राइड दिखाते हैं गंगा चोटी की और जहाँ तक मुमकिन हो सका जहाँ तक कोशिश कर सके आपको दिखाएंगे जाके अगर पॉसिबल हुआ तो हम ऊपर गंगा चोटी तक जाएंगे और जहाँ तक ना हो सका वहाँ तक फिर हमारी मजबूरी होगी कि हमें जाना पड़ेगा और फिर वापस आना पड़ेगा उतनी देर आप लोग इन्जॉय करें जी तो नाजिम मैं आपको दिखाता चले ये देखिए ये बर्फ है ऊपर जमी हुई ये ले। है लेकिन हाँ जी सागर साहब रात कैसी गुजरी बड़ी सर्दी थी माइनस माइनस बर्फ भी हो गई रात को तो जी फरुख साहब कैसी रात रही जबरदस्त मजा आया मैं तो हो गया। अभी तोरुख आगे आगे <laughs> <इंशाल्ला। laughs> <laughs> साहब ये क्या सीन है आप पहले चढ़ के बैठ गए बाइक पे मेरी जगह वो तो नजर आ रहा है आपने बैग शोल्डर पे पहन लिया है फुल फॉर्म में आप हाइकिंग करने की फुल कोशिश जारी है आपकी विद मेरे और इनशाला और राइडिंग भी ऐसा ही है इन शहबीर अल्लाह लो जी जिंदाबाद जिंदाबाद ले जी नाजिन अभी हम लोग रेडी है अभी हम अपने कैजुअल ड्रेस में जा रहे हैं क्योंकि साथ ही है आठ किलोमीटर यहाँ से गंगा चोटी है सुधन गली से तो अभी करते हैं अपनी राइड जिंदाबाद जी जिंदाबाद الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. ما شاء الله سارة جين تشكرا. هاي مزي مزي. بلاي يا خطرنا بالكل خطرنا اه بالكل رزقي बच गए ये है जी बेनजीर पैलेस और ओ भाई ये तो काम खराब है यहाँ से भाई ये देखे ये देखे ओहो ये तो यहाँ पाई अभी ब्लैक आइस पे, पे जवाब दे रही है ये देख स्लिप होने पाउप भाई ये देखे

ਨਰਹੀਆਂ ਅੱਲਾਹ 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 ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਬਾਜ਼ੀ ਕੀ ਹੁਣ ਇਧਰ ਗਿਰਨ ਲਗਾ ਤਾਂ ਅੱ ਸਰੋ ਕੀ ਉੱਪਰ ਜਾਣਾ ਇਹ ਲਾਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਿ نیچے ਵਾਪਿਸ ਜਾਓ ਨਹੀਂ ਨਾ ਅਲੋਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਤੂੰ ਜਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰੇ ਤੂੰ ਜਾਵਾ ਉੱਪਰ ਕੋਏ ਤਾਂ ਜਾ ਨੀਚੇ ਕੋਰਾ ਬਹੁਤ ਗੰਦੇ ਹਨਾ ਅੱਲਾ ਇਸ ਵਰਦਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ ਵਾਲਾ ਹਾਂ ਕੀ ਕੈਸੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜਦ ਜਦੇ ਨੀਚੇ ਆ ਗਿਆ ਚਲੋ ਚਲੋ ਅਬ ਉੱਧਰ ਤਰਫ ਕੋਲ ਜਾਓ ਜਿੰਦਾਬਾ ਜਿੰਦਾਬਾ

हर तरफ ये भी रात को जीप आई थी तो वो कह रहे थे कि जीप ट्रैक की कोशिश कर रहे हैं जीप का रास्ता खुल जाए ताकि जो टूरिस्ट आते हैं वो जीप पे चले जाएं वो बता रहे हैं कि दो किलोमीटर तक जीप जो है ना हम लोग उसका रास्ता बना के आए हैं तो दो घंटे स्नो होने के बाद दोबारा कुछ बर्फ़ पड़ गई है तो आज हम से हमने पूछा उनसे कि जीप पे जा सकते हैं कि नहीं उन्होंने कहा नहीं मेरा जहन था कि चले बाइकें नहीं चकड़ी कर दें और जीप पे जाके हो आते तो लेकिन वो कह रहे नहीं मुश्किल है बहुत ज़्यादा तकरीबन आठ नौ किलोमीटर में से दो ढाई किलोमीटर ही ट्रैक जीप का बन सका इससे आगे नहीं बन सका हाँ जी जिधर तो से आए? ये क्या नाम है तो क्या राइड है? विद शफक आगे है। है। और किस तरह है अपनी गाड़ी पे लोकल लोकल आए असल में जीप भी जीपा जा रही नहीं तो बंदा जीप पे चला जाता है सारा ट्रैक ये आठ किलोमीटर है उधर से सारा पैदल ही करना पड़ना आपको आपको काफ़ी मुश्किल हो रही होगी हमें मजबूरी है लेके जाना आप लोगों के लिए ऐसे चले जाओगे इजी इजी तो हमारे लिए मुश्किल है थोड़ा क्योंकि तो बाइक को भी साथ लेके जाना डबल एफर्ट होती है बहुत शुक्रिया से जाए जी नाजिन ये ट्रैक था जो ऊपर आना पॉसिबल नहीं था लेकिन काफ़ी हद तक ऊपर आ गए हैं तो ये बाइक यहाँ पे छोड़ते हैं हेलमेट बैग वगैरह ऊपर ही पड़ा है तो चलते हैं थोड़ा सा आगे तक देखते हैं देखना ना ये जीप ट्रैक नहीं है जीप ट्रैक पीछे तक तक ख़त्म हो गया था तो ये यहाँ तक पॉसिबल ही नहीं है तो इन आगे कोशिश करते हैं जी तो आज आप लोगों को दिखाता चलूँ कि ये देखें बर्फ कितनी खूबसूरत है माशाल्लाह चेक करें वाओ कतरों की वजह से ये पानी जोनसाना जम जाता है माशाल्लाह बहुत कमाल की इसको खा के देखें अगर आप लोगों को प्यास लगे पानी ना मिले तो आप लोग बर्फ़ को जो सहना खा सकते हैं खा के तो वो पानी का ही आपका जोन लेवल मेंटेन कर देगी उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारा यहाँ तक हम का सफ़र बहुत खूबसूरत लगा होगा हम लोगों ने भी इंजॉय कर ली बर्फ़ भी पड़ी हमें मिल गई बहुत आला किस्म की और ये सारा ट्रैक था वो नीचे तक आपको नज़र आ रहा होगा तो ज़्यादा ऊपर तक नहीं जा सके उसकी वजह ये मैं अकेला हूँ बाइक भी नीचे खड़ी है तो यहाँ तक ही आ सका इससे ऊपर रास्ता है लेकिन जाया नहीं जाएगा तो बाकी जो दोस्त थे वो नीचे ही रह गए वो कहते भाई आप चले जाओ हमसे नहीं जाया जाएगा हम लोग नीचे ही ठीक है तो मैं अकेला यहाँ तक आया हूँ तो अभी अगर आप लोगों ने मेरा पिछला व्लॉग नहीं देखा सुदन गली वाला वो भी देख सकते हैं वो तकरीबन तब थोड़ी सारी बर्फ़ मिली थी तो भी हम लोग आई थिंक याद नहीं है मुझे कि हम लोग फरवरी मार्च अप्रैल में आए थे अप्रैल की है वो वीडियो ना तो वो भी ज़रूर देखिएगा आपको उसका भी अंदाजा हो जाएगा कि उन दिनों में कैसा वेदर था तो अब तो आपको मैं दिखा रहा हूँ तो अभी फरवरी है तो फरवरी में ये सीन होता है तो माशाल्लाह स्नो काफ़ी ज़्यादा होती है तो तकरीबन अभी छः किलोमीटर आ गया हूँ आगे तक तो बहुत मुश्किल वो भी तो अपना अभी ऊपर तकरीबन तो दो तीन किलोमीटर पड़ा है तो वो पैदल चलना पड़ना है हाइकिंग करनी पड़नी है तो सामान या बाइक की वजह से मैं ज़्यादा आगे नहीं आ पाया तकरीबन तो पैदल मैं एक किलोमीटर आगे आ गया हूँ तो फरवरी का महीना जा रहा है तो फरवरी में इस किस इस तरह की स्नो मिलेगी आप लोगों को अगर आप आएँ तो लेकिन जीप ट्रैक नहीं है अगर फैमिलीज वगैरह या कोई आते हैं दोस्त वो हाइकिंग की कर सकते हैं तो वो भी अपनी सेफ्टी मस्ट करें लाजमी क्योंकि वाटर प्रूफ शूज़ हों वाटर प्रूफ पैंट्स हों तो फिर ही पॉसिबल है क्योंकि बर्फ़ में आप लोगों को पता है ए, पानी वगैरह से गीले हो जाएं शूज़ वगैरह तो बहुत ज़्यादा सर्दी की वजह से बंदा बीमार भी हो सकता है तो उम्मीद करता हूँ अगर आप लोगों को मेरा ये व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ भाई को दुआओं में याद रखना अल्लाह हाफिज़ असल क्या हाल है सर माशाल्लाह सी देख के तो खुशी हुई है अलहमदिल्ला तो हम, हम भी डबल थे दबल दबल जा रहे हैं. अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऊपर तक होके आया ही वो नहीं गए और ठीक है कहां से वाला से ज्यादा 1 किलोमीटर आगे जा सकते इससे आगे पॉसिबल ही नहीं है चले लेकिन डबलिंग पे चढ़ नहीं सकते तो हाँ जी कोशिश करें और कहाँ से आए हैं आप इस्लामा जिंदाबाद इनशा क्यों नहीं अच्छा इसलिए <laughs>